हे फ्रेंड्स, क्या आप भी ये सब चीजें करते हो? तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि अगर आपके सामने एक बड़ी अपॉर्चुनिटी खड़ी हो या फिर आप एक ब्यूटीफुल क्रश, गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड के साथ बैठे हो, ऐसे टाइम पर भी आप पैर हिलाना नहीं भूलते, isn't it? तो जिन अनकॉन्शियस हैबिट को आप सालों से किए जा रहे हो, वो आपकी हेल्थ, पर्सनालिटी और लाइफस्टाइल को किस तरह से अफेक्ट करती है, ये जानना आपके लिए बहुत ही जरूरी है। सो लेट्स गो। नकल्स क्रैकिंग, जिसे शायद आप उंगलियां चटकाना या और कुछ कहते हो। नकल्स क्रैकिंग कौन नहीं करता? बच्चे से लेकर बड़े तक सब लगे ही रहते हैं, है ना? 2015 में एक साइंटिफिक रिसर्च में यह पता चला कि जब आप उंगलियां चटकाते हो तब असल में क्या होता है। तो उस रिसर्च में ये पता चला कि हमारी उंगलियों के जॉइंट्स के बीच में एक फ्लूइड होता है, और जब हम उंगलियों को मूव या स्ट्रेच करते हैं तब उस फ्लूइड में एक वैक्यूम क्रिएट होता है, जिससे फ्लूइड में कुछ बबल्स बनते हैं और वो फट जाते हैं जब हम नकल्स क्रैक करते हैं। और दोबारा ऐसा करने के लिए आपको अप्रोक्सीमेट 20 मिनट्स तक वेट करना होता है। पर क्या ये खतरनाक है? कई स्टडीज और रिसर्चर्स ये कहती है कि नकल्स क्रैक करने से बॉडी के जॉइंट्स वीक हो जाते हैं। इसी बात का सच जानने के लिए एक कैलिफोर्नियन डॉक्टर ने 60 साल तक सिर्फ एक हाथ के नकल्स क्रैक किए, पर दूसरे हाथ के नहीं। और 60 साल बाद दोनों हाथ में कोई फर्क नहीं पड़ा, ना कोई वीक ना कोई स्ट्रॉन्ग, दोनों एकदम सेम। हाँ, तो उंगलियां चटकाने में कोई खतरा नहीं है। कीप ऑन चटकिंग। नेक्स्ट, लेग शेकिंग, यानी कि पैर हिलाना। ये भी कौन नहीं करता, बच्चा हो या बड़ा, पैर हिलाने का मौका कोई नहीं छोड़ता। हमारे इंडिया में ऐसा कहा जाता है कि पैर हिलाने से वेल्थ चली जाती है, आपके साथ बहुत बुरा होगा, आपकी फैमिली में कुछ बुरा होगा, समवन विल डाई, और भी बहुत कुछ। और जब हम पूछते हैं कि ऐसा क्यों, तो चुप। हर सवाल का जवाब देना जरूरी है क्या? चुपचाप पैर हिलाना बंद कर। ऐसा ही होता है ना। साइंटिफिक लैंग्वेज में इसे रेस्टलेस लेग सिंड्रोम कहते हैं। इसका मतलब जब आपकी बॉडी कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर रही होती, फुल्ली रेस्ट और रिलैक्स पोजीशन में होती है, तभी हम पैर हिलाना शुरू कर देते हैं। इसीलिए इसे रेस्टलेस सिंड्रोम कहा जाता है। कई रिसर्चर्स और डॉक्टर्स ये भी कहते हैं कि पैर हिलाना एक अच्छी बात है, क्योंकि इससे पैर में ब्लड सर्कुलेशन ऑन रहता है। बट यहाँ पर एक प्रॉब्लम है। हम पैर इसलिए नहीं हिलाते क्योंकि हमें ब्लड सर्कुलेशन करनी होती है। हम इसलिए करते हैं क्योंकि हमें पता ही नहीं होता कि हमने कब पैर हिलाना स्टार्ट कर दिया, isn't it? इसीलिए कई साइकोलॉजिकल स्टडीज ये भी कहती है कि ये एक बहुत बुरी हैबिट है। ये हैबिट एक साइन है जो लोगों को ये दिखाती है कि आप में सेल्फ कंट्रोल नहीं है। तो इन शॉर्ट, लेग शेकिंग एक अच्छी बात है अगर आप इसे आदत यानी हैबिट ना बना लो। क्योंकि हैबिट अच्छी हो या बुरी, हैबिट मतलब किसी भी काम को अनकॉन्शियसली करना विदाउट सेल्फ कंट्रोल। जो कि आप भी कभी भी कहीं भी शुरू हो जाते हो, कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना, और यार नए हो तो अब भी सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लाता रहता हूँ। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। स्टे हैप्पी, स्टे स्ट्रांग।